ये देखें दोस्तों, मोटरसाइकिल बिल्कुल 0 मीटर है। जो सलेंसर था इसका सफ़ेद वाला पुराने मॉडल का, ये भी लगाया था, इसका साउंड परफेक्ट नहीं दे रहा था। सलेंसर भी के नंबर वही है जो इसका ओरिजिनल होना चाहिए। और बाइक को आप नोट करें, बाइक 0 मीटर है बिल्कुल। ये देखें 788 किलोमीटर है। किस तरह इसका साउंड बनाया जाए आज की वीडियो में आपको गाइड करूँगा। आप इसका साउंड भी इसको सुनाऊंगा किस तरह का इसका साउंड है। बंदा बहुत शौकी था। सलेंसर देखें 2 रखे हुए हैं और सलेंसर भी असल इटलेस होंडे के लिए हैं, जो कि आपको पता ही है AHL 3 नंबर का सलेंसर साउंड अच्छा देता है। ये देखें, ये जो सफ़ेद सलेंसर लिया है पुराने मॉडल का, ये भी AHL 3 नंबर का है, लेकिन बाइक बिल्कुल भी साउंड नहीं दे रही थी। अब मैं इसको स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाता हूँ। बाइक बिल्कुल 0 मीटर है, मीटर आप खुद नोट कर लें। तो साउंड आप खुद सुनाए किस तरह मोटरसाइकिल का साउंड है। आपने कमेंट्स में बताना ज़रूर है। बाकी किस तरह इसको बनाना है, मैंने पहले एक अलग से वीडियो बनाई थी, जो कि मुकम्मल इसकी सेटिंग करनी होती है, ट्यूनिंग, जो कि जालिम साउंड बनाना है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। उस तरीके से आप खुद भी बना सकते हैं। ये ना समझ लें बाइक न्यू है, हम इसका सलेंसर चेंज कर लेंगे, इसी नंबर का सलेंसर ले लेंगे तो बाइक का साउंड परफेक्ट हो जाएगा। लेकिन कुछ मसले थोड़े बहुत सेटिंग होती है, न्यू बाइक की भी सेटिंग करनी पड़ती है। उस वीडियो को देख के आप खुद भी इस तरीके से साउंड बना सकते हैं। सर दोस्त मेरी शॉप का एड्रेस पूछ रहे होते हैं। मेरी शॉप का एड्रेस ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील कोचुटा, जो मौजा विलेज है वो है गौसाबाद। अगर गूगल मैप पे भी आप सर्च करेंगे हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग, तो वहाँ पे भी आपको मेरी शॉप की लोकेशन मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।